सुनो सुनो, क्या तुमने वो नई कहानी सुनी? एक हाथी और खरगोश की, बड़ी मजेदार है। एक समय की बात है, एक बड़े से जंगल में एक बहुत बड़ा और ताकतवर हाथी रहता था। लेकिन वो बहुत घमंडी था और छोटे जानवरों को यूं ही तंग करता रहता था। एक दिन उसने एक छोटू सा खरगोश देखा और हंसते हुए बोला, अरे तू तो इतना छोटा सा है, तू क्या कर लेगा? खरगोश मुस्कुराया और बोला, ताकत ही सब कुछ नहीं होती, अक्लमंदी ज्यादा जरूरी है। हाथी ने उसे चुनौती दी, अगर तू इतना ही होशियार है तो मुझे हरा के दिखा। खरगोश ने सोचा और बोला, ठीक है, कल सुबह नदी के किनारे मिलो। अगले दिन खरगोश ने नदी के किनारे एक गड्ढा खोदा और उसको पत्तों से ढक दिया। जब हाथी आया तो खरगोश बोला, अगर तुम मुझे पकड़ सको तो मान जाऊंगा कि तुम ताकतवर हो। हाथी दौड़ा और सीधा गड्ढे में गिर गया। खरगोश हंसा और बोला, देखा, अक्ल बड़ी या भैंस? मॉरल, अक्लमंदी से कोई भी बड़ी मुसीबत हल हो सकती है।